बहुत समय पहले की बात है। एक छोटे से राज्य में राजा वीरभानु और उनकी रानी प्रभा रहते थे। राजा वीर और साहसी थे, लेकिन रानी प्रभा अपनी समझदारी और दया के लिए प्रसिद्ध थी। राज्य में एक जादुई बगीचा था, जिसमें हमेशा फूल खिलते रहते थे और फल झड़ते नहीं थे। लेकिन एक दिन बगीचा सूखने लगा। पेड़ों की पत्तियां झड़ने लगी, फूल मुरझाने लगे और फल नहीं रहे। राजा ने तुरंत अपने सैनिकों को भेजा ताकि वे बगीचे को बचा सकें, लेकिन कोई असर नहीं हुआ। तभी रानी प्रभा ने कहा, महाराज, बगीचे की असली जादू प्रकृति और देखभाल में है, न कि सिर्फ सेना की शक्ति में। रानी ने अपने हाथों से बगीचे की मिट्टी को सींचा, बीज लगाए और फूलों की देखभाल की। साथ ही उन्होंने गांव वालों को भी बुलाया और सब मिलकर बगीचे की रक्षा करने लगे। कुछ ही दिनों में बगीचा फिर से हरा भरा हो गया, फूल खिल उठे और फल लहलहाने लगे। राजा ने देखा कि रानी और प्रजा की मेहनत ने असली जादू किया। राजा ने रानी की बुद्धिमानी की सराहना करते हुए कहा, सचमुच असली शक्ति हमारी देखभाल और एकता में है, न कि सिर्फ तलवार में। उस दिन से राजा और रानी ने हर काम में प्रजा की मदद ली और राज्य में हमेशा खुशहाली बनी रही। बहुत समय पहले की बात है। एक छोटे से राज्य में राजा वीरभानु और उनकी रानी प्रभा रहते थे। राजा वीर और साहसी थे, लेकिन रानी प्रभा अपनी समझदारी और दया के लिए प्रसिद्ध थी। राज्य में एक जादुई बगीचा था, जिसमें हमेशा फूल खिलते रहते थे और फल झड़ते नहीं थे। लेकिन एक दिन बगीचा सूखने लगा। पेड़ों की पत्तियां झड़ने लगी, फूल मुरझाने लगे और फल नहीं रहे। राजा ने तुरंत अपने सैनिकों को भेजा ताकि वे बगीचे को बचा सकें, लेकिन कोई असर नहीं हुआ। तभी रानी प्रभा ने कहा, महाराज, बगीचे की असली जादू प्रकृति और देखभाल में है, न कि सिर्फ सेना की शक्ति में। रानी ने अपने हाथों से बगीचे की मिट्टी को सींचा, बीज लगाए और फूलों की देखभाल की। साथ ही उन्होंने गांव वालों को भी बुलाया और सब मिलकर बगीचे की रक्षा करने लगे। कुछ ही दिनों में बगीचा फिर से हरा भरा हो गया, फूल खिल उठे और फल लहलहाने लगे। राजा ने देखा कि रानी और प्रजा की मेहनत ने असली जादू किया। राजा ने रानी की बुद्धिमानी की सराहना करते हुए कहा, सचमुच असली शक्ति हमारी देखभाल और एकता में है, न कि सिर्फ तलवार में। उस दिन से राजा और रानी ने हर काम में प्रजा की मदद ली और राज्य में हमेशा खुशहाली बनी रही।